ये ओरिजिनल है, ओरिजिनल केबल। इसका इस तरह की है, जो इसके अंदर तार लगे हैं वो गोल्डन है। तार जो है ना वो गोल्डन लगा है। और केबल है, ये केबल, ये दो नंबर है, ये 2 नंबर केबल है। ठीक है, दूसरा नंबर है ये गुड का, ये ओरिजिनल है, ओरिजिनल। और ये कापी है। इस पर इस तरह का पता लग गया, यो इसमें ये लग गया, ये झड़केगा ना, ये खुल जाएगा। ठीक है, और जो ओरिजिनल है ओरिजिनल, इसमें एक करे ये नहीं खुलेगा। ठीक है, ये ओरिजिनल है।